स्वामी जी, अब वक्त जरा संजीवनी का हो गया। वसा के पौधे से कैसे संजीवनी बनाई जाएगी, ये बता रहे हैं लखनऊ से अनिल कुमार सिंह। ये हमारे पास यूकेलिप्टस के पत्ते हैं और पानी का पतीला है और ये अमृतधारा है। ये हमारे खांसी, जुकाम, गला खराब और जमी हुई बलगम के लिए बहुत अच्छा है। इसके लिए जब हमने पानी गैस पे उबलना रख देना है और उसमें एक यूकेलिप्टस के पत्ते डाल देने हैं। जब ये पानी उबलने लग जाए तो इसमें 2 बूंद अमृतधारा की डालकर हम अगर इसको स्टीम ले लें तो ये हमारा खांसी, जुकाम और जमी हुई जो कफ है पुराने से पुरानी उस सब में बहुत फ़ायदा करेगी, पर ये लगातार कुछ दिन तक लेनी पड़ेगी। धन्यवाद। तो पहले तो ये थोड़ी सी त्रुटि ठीक कर ले। रुद्रपुर से वीना सिंगला है जिन्होंने स्टीम का ये नुस्खा बताया है। स्वामी जी, आप इसमें कुछ जोड़ना चाहेंगे? लेकिन नुस्खा बड़ा जबरदस्त बताया है। योग की संजीवनी, आयुर्वेद की संजीवनी, ज्ञान भक्ति की संजीवनी और उपचार के बाद समाचार की संजीवनी। सुबह सुबह भविष्यवाणी, योगवाणी, आज की बात, आपकी अदालत, क्या गजब है। थैंक यू इंडिया टीवी, थैंक यू रिजत शर्मा जी, मीनाक्षी, ज्योत्सना, हुसैन, अमित, धन्यवाद, प्रणाम। कल 7:56 पर फिर दोबारा मिलेंगे और योग की संजीवनी, आयुर्वेद की संजीवनी पिलाएंगे। बहुत बहुत धन्यवाद स्वामी जी, आपका प्रणाम।